Go. बर्तमान बड़ खबर पाणीपाग को नहीं बड़ सूचना नुआ अपडेट तेरे पुणी आसुछि आउ एक भयंकर लघुचाप नहीं संभावना शीतर आसब बड़ वर्षा सेपटे तमिलनाडु में प्रबल वर्षा एने सतर्क सूचना एपटे ओडिशा रे शीत कमिब बढ़िब तापमात्रा राज्य को पुणी वर्षा बेदपात पुणी एक लघुचाप जानिबा डिटेल्स इनफॉरमेशन ता पूर्व वीडियो को लाइक करंतु जदि पारुछंती आपनकर सांग साथी मानकु वीडियोटी को शेयर करनियतु जदि फ्रेंड्स आपण मैंने आमर चैनल में नुआ ही वीडियो देखुंते पूर्व केवे भी सब्सक्राइब करना तेज निहाती चैनल को सब्सक्राइब कर सहित पाखे आसुवा बेल आइकन को बजाय रखता तेज पुणी आउ एक लघुचाप संभावना 22 तारिख बेलू दक्षिण पूर्व बंगोपसागर में लघुचाप क्षेत्र सृष्टि हो पारे प्रभाव कमिब शीत बढ़ तापमात्रा एपटे उत्तर दिगरू शुष्क वायु प्रभाव जो कमुची रातिर तापमात्रा आहरी 24 घंटा थराइब 25 वर्षर रेकर्ड भांगिला राजधानी शीत 6 सहर 10 डिग्री तले पारद बढ़ुची शीत थरुची ओडिशा आहरी 2 दिन हाड़भंगा शीत जाड़र प्रकोपर अस्तव्यस्त जनजीवन गत 10 रु 15 दिन मध्य वायुमंडल में जलीय बाष्पर मात्रा कमी उत्तर दिगर शुष्क वायु प्रभाव जो शीतर प्रकोप बढ़ी रातिर तापमात्रा पाखापाखि 3 रु 4 डिग्री कमी आहरी 24 घंटा शीत लहरी रहा बढ़ रातिर तापमात्रा झारसुगुड़ा सुंदरगढ़ और कंधमाल जिले में हाड़भंगा शीत संभावना एपटे राजधानी भुवनेश्वर में रेकर्ड भांगी शीत गत 25 वर्ष तुलन में सबुठारु ठंडा राति हाड़भंगा शीत सर्वनिम्न रातिर तापमात्रा 12.9 डिग्री रेकर्ड होछि 2018 सर्वनिम्न तापमात्रा 14.1 डिग्री रही सेहीपरि 6 सहर 10 डिग्री किंवा ताठू कम रातिर तापमात्रा रेकर्ड करा जी उदयगिरी 5.4 डिग्री सिमिलीगुड़ा 6.1 दारिंगबाड़ी 7 डिग्री फुलपाणी 8 डिग्री और झारसुगुड़ा 9.8 डिग्री रेकर्ड करा सेपटे तमिलनाडु में प्रबल वर्षा संभावना आंचलिक पाणीपाग केन्द्र श्रीलंका उपकूल दक्षिण पश्चिम बंगोपसागर एक लघुचाप क्षेत्र सृष्टि होवार पूर्वानुमान करेছে सहित जड़ित घूर्णिबल उपर वायु संचालन समुद्र पतन ठारू 5.8 किलोमीटर पर्यंत उच्चता सहित दक्षिण पश्चिम आड़ को ढली रही है आगामी 24 घंटा मध्य धीरे धीरे पश्चिम उत्तर पश्चिम वार्ड आड़ को गति कर संभावना रही लघुचाप जो कुडालोर मैला दुथुराई नागापट्टनम एवं तिरुभारुर जिलार विच्छिन्न स्थान में प्रबल अति प्रबल वर्षा होवार संभावना रही है राज्यर उपकूल जिलागुड़िक डेल्टा अंचल और रामनाथपुरम में आहरी 3 दिन प्रबल वर्षा होवार पूर्वानुमान कर पूर्वानुमान अनुଯାयी आज चेन्नई और तिरुभालुर में प्रबल वर्षा होवार संभावना रही है एपटे आसंता सप्ताह वर्षा संभावना नवेम्बर 21 रु 24 मध्य लघुचाप आसंता सप्ताह वर्षा संभावना नवेम्बर 21 रु 24 मध्य भयंकर लघुचाप तेज आज दक्षिण अंडमान सागर में सृष्टि हो घूर्णिबलय आसंता 21 तारिख बेलू बंगोपसागर लघुचाप क्षेत्र सृष्टि हो 23 तारिख बेलू अधिक घनीभूत होवार संभावना रही है तीव्रता और दिग स्पष्ट हो आईएमडी सूचना मिली तेज आसंता सप्ताह वर्षा संभावना एने बढ़ुची भय आज दक्षिण अंडमान सागर में सृष्टि हो घूर्णिबलय यार प्रभाव 21 तारिख बेलू दक्षिण पूर्व बंगोपसागर में सृष्टि हो भयंकर लघुचाप क्षेत्र जहाँ 23 तारिख बेलू अधिक घनीभूत हो अवपात परिणत होवार संभावना रही आईएमडी आकलन करेছে तेज यार तीव्रता और दिग नहीं 24 घंटा भितर स्पष्ट सूचना मिलिब बोली आईएमडी कहिছে